ये मेरी अलमीरा है, उसका ये हैंडल है और ये इसका पेंच जो है लूज़ हो चुका है। आप देख सकते हो, मैं इसे टाइट भी करता हूँ, ये पूरा अंदर इसके गया हुआ तो है लेकिन फिर भी ये लूज़ है। अब इसके थ्रेड्स तो अब जब तक लॉकडाउन नहीं खुलेगा तब तक मैं इसको चेंज नहीं कर पाऊँगा, लेकिन मैं तब तक क्या कर सकता हूँ, मेरे पास ये पॉलीफिक्स है जिसका मैं इस पेंच के ऊपर यूज़ करके ये मैंने लगा दिया है। ये बहुत गाढ़ा होता है, जनरली मार्केट में जो साइनो एक्रिलेट एडहेसिव मिलते हैं वो लो विस्कोसिटी के होते हैं तो कहे जाते हैं, जिसकी वजह से वो पेस्ट नहीं कर पाता है। और अब मैं ये इसका स्प्रे एक्टिवेटर इस तरफ करूँगा। ये पॉलीफिक्स का स्प्रे एक्टिवेटर है, ये मैंने इसके अंदर स्प्रे एक्टिवेटर कर दिया है दूसरी तरफ, ताकि जैसे ही इसको मैं लगाऊं तो ये सूख जाए। ये देखिए मैंने अब इसको लगा के छोड़ दिया है। अब मैं थोड़ा 10 मिनट तक वेट करूंगा इसका सूखने के लिए। देखिए ये चिपक चुका है, ये पहले एकदम फ्री था, मेरे खोलते ही पेच अलग से अलग हो जाता था, अब ये चिपक चुका है। तो ये हाई विस्कोसिटी और स्प्रे एक्टिवेटर दोनों सेट बहुत काम के हैं, घर में बहुत जगह इस्तेमाल हो सकते हैं। इससे गैप फिलिंग भी होती है, रिपेयर भी होती है, चिपकाने का भी काम करता है। थैंक यू सो मच। ये अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है, अगर आप चाहें तो ईज़िली वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं।